पिछले कई दिनों से बारिश के लोगों का जीना मुहाल हो गया है। मेरठ से औरंगाबाद हुड़पुर नांगाला रास्ता पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है। बारिश में ये रास्ता अचानक ख़त्म हो गया। मार्ग पर लोगों को काफ़ी आना जाना है, लेकिन बारिश की वजह से लोग आना जाना कम था, नहीं तो एक बड़ा हादसा भी हो सकता है। मार्ग में कुछ लोग गिरने से वीडियो बनाई और वायरल हो गई है। आप देख सकते हैं। प्राइम के न्यूज़ चैनल के लिए मोहित कुमार सैन की रिपोर्ट मेरठ से। जैसा कि आप जान रहे हैं कि औरंगाबाद की साइड जो है ज़्यादा बरसात होने की वजह से एक जो है सड़क का जो है 10 मीटर के आसपास लगभग वो टूट गई है। इसमें हम लोगों ने PWD वीडियोज़ को और एजेंट को लगा दिया है। इसको तत्काल जो है राहत कराया जा रहा है ताकि लोगों का कम्युनिकेशन बना रहे।